नमस्ते, गुड मॉर्निंग। इन प्रीवियस सेशंस वी हैव लर्न्ड अबाउट द डिफरेंट एंड न्यूरोएंडोक्राइन एक्सिस एंड इट्स हॉर्मोन्स। सो टू बेटर अंडरस्टैंड ऑल दीज थिंग्स वी हैव प्लान टू लर्न अबाउट बेसिक थिंग्स, सम बेसिक थिंग्स लाइक मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड फैट्स। दीज आर द थ्री बेसिक यूनिट ऑफ एनर्जी दैट अवर बॉडी कंज्यूम्स एंड डाइजेस्ट इट एंड एब्सॉर्ब इट एंड मेटाबोलाइज इट। सो फर्स्ट लेक्चर इज कार्बोहाइड्रेट्स। दिस इज अ प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी एनर्जी यूटिलाइजेशन। So let's start with the digestion, absorption, and metabolism of carbohydrates. First we understand digestion, then first we understand about the carbohydrates, then its digestion, then its absorption, and then lastly we will learn about its metabolism in the cell, at the cellular level. Carbohydrates in diet. Human diet contains three types of carbohydrates: polysaccharide, disaccharide, and monosaccharide. Polysaccharide is a large polysaccharides are glycogen, amylose, amylopectin, which are in the form of starch, glucose polymers. Glycogen is available in non-vegetarian diet. Amylase and amylopectin are available in vegetarian diet because of their plant origin. So main source of diet is amylose and amylopectin in vegetarian individuals, and glycogen is in the non-vegetarian individuals because non-vegetarian are directly eat meat, and that meat contains glycogen, stored glycogen of animal. And in vegetarian, there is amylose and amylopectin like polysaccharides. Disaccharides, two types of disaccharides are available in the diet. First is sucrose, glucose and fructose, which is called table sugar or cane sugar, and lactose, glucose and galactose, which is the sugar available in milk. So we have two types of disaccharide in the diet. First is sucrose, that is found in the table sugar or cane sugar, and second is lactose, that is found in the milk. Monosaccharides consumed in the diet are mostly glucose and fructose. जो भी डाइट में हम मोनोसेकेराइड्स कंज्यूम करते हैं वो ग्लूकोज या फिर फ्रुक्टोज के फॉर्म में होते। अदर कार्बोहाइड्रेट्स इन द डाइट इंक्लूड अल्कोहल, लैक्टिक एसिड, पाइरुविक एसिड, पैक्टिन्स, डेक्सट्रिन्स, कार्बोहाइड्रेट्स इन मीट। Diet also contains large amount of cellulose, which cannot be digested in the human gastrointestinal tract, so it is not considered as a food for human beings. Cellulose भी एक तरीके का कार्बोहाइड्रेट है, लेकिन वो हम एज अ ह्यूमन वो हमारे जीआई ट्रैक में डाइजेस्ट नहीं हो पाता, इसलिए इसको कंसिडर नहीं करेंगे। डाइजेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स इन द माउथ। Enzymes involved in the digestion of carbohydrates are known as amylolytic enzymes. Amylolytic enzyme present in the saliva that digest carbohydrates in some extent. The only amylolytic enzyme present in the saliva is the salivary amylase or ptyalin. तो जब भी एक्सेसिव सलाइवेशन अगर हो तो उसको हम टायलिज्म कहते हैं। इन द स्टमक गैस्ट्रिक जूस कंटेन्स अ वीक वीक अमाइलेज। गैस्ट्रिक जूस जूस कंटेन्स अ वीक अमाइलेज विच प्लेज अ माइनर रोल इन डाइजेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। तो मेजर जो कार्बोहाइड्रेट्स का डाइजेशन होगा वो इंटेस्टाइन में होगा, क्योंकि वहां पर अमाइलोलाइटिक एंजाइम पेंक्रियास से आता है और वो उसको डाइजेस्ट करता है। अमाइलोलाइटिक एंजाइम्स इन द इंटेस्टाइन अमाइलोलाइटिक एंजाइम्स प्रेजेंट इन द स्मॉल इंटेस्टाइन आर डिराइव्ड फ्रॉम पेंक्रियाटिक जूस एंड एंड सकस एंट्रिकस।
Amylolytic enzyme in pancreatic juice. Pancreatic juice contains pancreatic amylase. Amylolytic enzymes in the succus entricus, that is present, are maltase, that are maltase, sucrase, lactase, dextrinase, and trehalase. These are the different amylolytic enzymes present in the succus entricus of intestine. And primary amylolytic enzyme found in the pancreatic juice is amylase, pancreatic amylase. Final products of carbohydrate digestion are monosaccharides, which are glucose, fructose, and galactose. These three are the monosaccharides that is remained after the final digestion of the carbohydrates in any form, whether it is in the disaccharide form or it is in the polysaccharide form. This is a table form of the digestion of carbohydrates in a mouth. Mouth, there is a juice is saliva, enzyme is salivary amylase, substrate is polysaccharides, cooked starch, से लेके पॉलीसेकेराइड कोई भी इसको सब्सट्रैक्ट करता है और एंड प्रोडक्ट विल बी डाइसेकेराइड्स डेक्सट्रिन एंड माल्टोज एंड स्टमक स्टमक जूस इज गैस्ट्रिक जूस एंजाइम गैस्ट्रिक अमाइलेज और ये सब्सट्रेट वीक वीक अमाइलेज है इसलिए इसकी एक्शन निग्लिजिबल In small intestine, there is a two type of juice, pancreatic juice and succus entricus, secreted by the intestinal wall. Enzyme in pancreatic juice, there is a pancreatic enzyme, pancreatic amylase. It digests polysaccharides into the end product will be disaccharides, dextrin, maltose, maltriose. And succus entricus contains sucrase, maltase, lactase, dextrinase, trehalase. Sucrase substrates sucrase into the glucose and fructose. Maltase substrate maltase and maltriose into glucose. Lactase substrate lactose into the glucose and galactose. Dextrinase is substrating dextrin, maltose, maltriase into glucose. Trehalase digest trehalose into glucose. Glucose represents 80% of the final product of carbohydrate digestion. Galactose and fructose represent the remaining 20%. So, सबसे ज्यादा 80% कार्बोहाइड्रेट के डाइजेशन के बाद 80% जो बचेगा वो है ग्लूकोज, बाकी 20% में गैलेक्टोज एंड फ्रुक्टोज बचता है. तो टोटल 100% कार्बोहाइड्रेट डाइजेशन के बाद 80% ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज एंड फ्रुक्टोज 20% रहता है. एब्जॉर्प्शन अब उसका कैसे होता है. एब्जॉर्प्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट्स आर एब्जॉर्ब फ्रॉम द स्मॉल इंटेस्टाइन मेनली एज मोनोसेक्राइड्स विच दैट मीन्स ग्लूकोज गैलेक्टोज एंड फ्रुक्टोज. तो ये मोनोसेक्राइड को डायरेक्टली स्मॉल इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब करता है. Absorption of glucose is transported from the lumen of small intestine into the epithelial cells in the mucous membrane of small intestine by means of sodium cotransport ke zariye ye jo glucose hai wo intestinal small mucous membrane mein pahunchta hai uske epithelial cells ke zariye. Energy for this is obtained by the binding process of sodium ion and glucose molecule to the carrier protein. From the epithelial cell, glucose is absorbed into the portal vein. Epithelial cell, jo mucous membrane mein, wahan se phir wo transport hoga portal vein mein by facilitated diffusion. Diffusion ke zariye wo, kyunki vein mein less energy hogi, less glucose hoga, to automatically wahan par jo intestinal पोर्टल वेन है उसमें ज्यादा हो गया तो ऑटोमेटिकली ट्रांसपोर्ट हो जाएगा फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के जरिए. ये डिफ्यूजन की प्रोसेस है कि वहां से जहां कम है वहां चला जाएगा ऑटोमेटिक. तो
तो लीवर में वो चला जाता है सब कुछ पोर्टल वेन के जरिए। हावेवर सोडियम आयन मूव्स लेटरली इनटू द इंटरसेल्युलर स्पेस। उसके साथ जो सोडियम है वो इंटरसेल्युलर स्पेस में पहुंच जाता है। फ्रॉम हियर इट इज ट्रांसपोर्टेड इनटू ब्लड बाय एक्टिव ट्रांसपोर्ट यूटिलाइजिंग द एनर्जी लिबरेटेड बाय ब्रेकडाउन ऑफ एटीपी। एटीपी के ब्रेकडाउन से वो वापस उसको सेल्युलरली ले जाता है अंदर, एक्टिव ट्रांसपोर्ट करता है ब्लड में। तो इसमें एनर्जी यूटिलाइज होगी। जो ये एब्जॉर्प्शन की बात है वो उसमें एनर्जी यूज नहीं होती, लेकिन उस एब्जॉर्प्शन करने में जो सोडियम बाहर निकलता है उसको वापस अंदर लेने में एनर्जी यूटिलाइज होगी। वैसा ही पार्ट आपको किडनी में मिलेगा, जब वो यूरिन को बाहर निकालेगा तो तब कोई वो एनर्जी नहीं जाएगी, लेकिन जब वो यूरिन बाहर निकल गया उसके साथ जो सोडियम और एक्सेस वाटर बाहर निकलता है उसको री एब्जॉर्ब करने में एनर्जी यूज होती। गैलेक्टोज इज ऑल्सो एब्जॉर्ब फ्रॉम द स्मॉल इंटेस्टाइन इन द सेम मैकेनिज्म एज दैट ऑफ ग्लूकोज, सेम प्रोसेस में। एंड फ्रुक्टोज इज एब्जॉर्ब इन टू द ब्लड बाय मीन्स ऑफ फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। सम मॉलिक्यूल्स ऑफ फ्रुक्टोज आर कन्वर्टेड इन टू ग्लूकोज, ग्लूकोज इज एब्जॉर्ब एज डिस्क्राइब्ड अबव। तो जैसे हमने बात की आगे, वैसे ही ये सब गैलेक्टोज फ्रुक्टोज और ग्लूकोज का एब्जॉर्प्शन होता है इंटेस्टाइन्स। अब मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। मेटाबॉलिज्म इज द प्रोसेस इन विच फूड सब्सटेंसेस अंडरगो केमिकल एंड एनर्जी ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसफॉर्मेशन आफ्टर डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन। फूड सब्सटेंसेस मस्ट बी यूटिलाइज्ड बाय द बॉडी। तो मेटाबॉलिज्म एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें फूड सब्सटेंसेस एक केमिकल फूड सब्सटेंसेस केमिकल एंड एनर्जी ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसफॉर्मेशन में जली जाती है। कोई भी फूड सब्सटेंसेस हो जैसे ग्लूकोज है तो वो उसमें से वो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन होगी। आफ्टर डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन फूड सब्सटेंसेस मस्ट बी यूटिलाइज्ड बाय द बॉडी। बॉडी से वो यूटिलाइज होनी चाहिए एब्जॉर्प्शन होने के बाद। द यूटिलाइजेशन अकर्स मेनली बाय ऑक्सीडेटिव प्रोसेस इन विच द कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स एंड लिपिड्स आर बर्नड स्लोली टू रिलीज एनर्जी। दिस प्रोसेस इज कॉल्ड नोन एज कैटाबॉलिज्म। तो जो भी हम खाना खाते हैं, जो भी हमारी बॉडी उसको पचाती है, एब्जॉर्ब करती है, अंदर लेती है ब्लड में, फिर वो ब्लड में से सेल तक पहुंचती है। ब्लड का काम ही वही है कि जो भी न्यूट्रिशन आए उसको सेल तक पहुंचाए। अब सेल के पास जाके सेल उसको यूटिलाइज करना चाहिए, वरना फिर वो कुछ काम का नहीं रहेगा। तो यूटिलाइज कर जो होता है वो कैसे प्रोसेस से होता है? ऑक्सीडेटिव, यानी कि उसको यूटिलाइज करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, इसीलिए हम सांस लेते हैं। तो वो भी ऑक्सीजन उस न्यूट्रिशन के साथ ब्लड में से बॉडी के हर एक सेल तक पहुंचता है। तो वो ऑक्सीडेटिव प्रोसेस कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स और लिपिड्स इन सब में होता है। वो जब भी ऑक्सीडेटिव प्रोसेस होती है तो वहां पर जलन होती है, यानी कि वो जलता है वो पार्ट। यानी कि जब भी हम किसी कोयले को ऑक्सीजन देते हैं तो फिर वो जलने लगता है। पहले कार्बोहाइड्रेट से हम उसको जलाते हैं, लेकिन फिर उसको जलाए रखने के लिए ऑक्सीजन चाहिए। तो ऑक्सीजन इस सभी की मेटाबॉलिज्म के लिए प्राइमरी नीड है। तो ये जलेगा तभी उसमें से एनर्जी प्रोड्यूस होगी। ये बर्न्ट होगा, ये सब मॉलिक्यूल कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स लिपिड्स ये सब उसके जो मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब होते हैं वो जब वो उसकी ऑक्सीडेटिव प्रोसेस होगी तो उससे एनर्जी क्रिएट होगी, और ये प्रोसेस को कहते हैं कैटाबॉलिज्म। तो हम फिगर में देख सकते हैं कि भाई लीवर में हमारे इंटेस्टाइन ये बीच का पार्ट है, उसमें से ग्लूकोज डायरेक्टली ब्लड में चला गया और फिर वो स्टोर्ड ग्लाइकोजन बन गया लीवर में, और फिर वहां से ग्लूकोज वापस यूटिलाइज होगा जब भी जरूरत होगी, और फिर उसमें से वो पाइरुविक एसिड में ट्रांसफॉर्मेशन हो गया और वो पाइरुविक एसिड क्रैब साइकिल में जाएगी, एरोबिक बैक्टीरिया एरोबिक प्रोसेस होगी, और जब एनारोबिक प्रोसेस होगी तो वो लैक्टिक एसिड बनेगा और फिर वो ब्लड में एसिडोसिस क्रिएट करेगा। लेकिन
और वो लैक्टिक एसिड फिर से अगर बॉडी एकदम हेल्दी स्टेट में है तो फिर वो वापस लैक्टिक एसिड इंटेस्टाइन में जाएगा और इंटेस्टाइन में से वापस वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाएगा। ये नॉर्मली ऐसा चलता है, लेकिन जब भी हमारी बॉडी फाइट एंड फ्लाइट में जाती है, जब भी हम स्ट्रेस में होते हैं, तब वो लैक्टिक एसिड भी कन्वर्ट नहीं हो पाता ग्लाइकोजन में। क्यों? क्योंकि बॉडी फाइट और फ्लाइट में है, स्ट्रेस रिस्पॉन्स में, इसीलिए ये प्रोसेस बंद हो जाएगी, ग्लाइकोजन कन्वर्जन की प्रोसेस बंद हो जाएगी, सिर्फ एक्टिवेट रहेगी ग्लूकोज कन्वर्जन की प्रोसेस, यानी कि गैलेक्टोज ग्लाइकोजन में से ग्लूकोज में कन्वर्ट होने की प्रोसेस एक्टिवेट रहेगी, तो लैक्टिक एसिड आगे नहीं बढ़ पाएगा, तो फिर वो जमा होता जाएगा और उससे बॉडी में कीटो एसिडोसिस एसिडोसिस मेटाबॉलिक एसिडोसिस क्रिएट होता है। तो उसके साथ अगर कीटोन बॉडीज भी रिलीज होता रहे तो फिर उसको कहते हैं कीटो एसिडोसिस, वरना फिर उसको सिंपल एक मेटाबॉलिक एसिडोसिस डायग्नोसिस किया जाता है। तो प्रोसेस यहाँ पर वो दिक्कत में आ रही है। जब भी एरोबिक प्रोसेस होती, यानी कि इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, जब भी पाइरुविक एसिड ऑक्सीजन की प्रेजेंस में मेटाबोलाइट होता है, तो फिर वो क्रैब साइकिल क्रिएट होती है और उससे एनर्जी क्रिएट होती है। मसल में क्या होता है? मसल में भी सेम ऑक्सीडेशन से एनर्जी H2 एंड CO2 प्रोड्यूस होते हैं। अल्टीमेटली सेल्युलर लेवल पे जो है वही तो मसल्स में है, क्योंकि सभी जगह पे सेल्स ही होने वाले हैं, चाहे मसल्स हो, ऑर्गन हो, कुछ भी चीज हो। तो ये कैटाबॉलिज्म की प्रोसेस है। पार्ट ऑफ द रिलीज एनर्जी इज यूटिलाइज बाय टिश्यूज, जो भी एनर्जी रिलीज होगी वो बॉडी के हर एक टिश्यू तक पहुंचेगी फॉर फिजियोलॉजिकल एक्शंस, एंड रेस्ट ऑफ द एनर्जी इज स्टोर्ड एज रिच एनर्जी फॉस्फेट बॉन्ड्स एंड इन द फॉर्म ऑफ प्रोटीन्स कार्बोहाइड्रेट्स एंड लिपिड्स इन द टिश्यूज। तो जो भी एनर्जी एक्सेस होगी वो सब स्टोर हो जाएगी रिच एनर्जी फॉस्फेट बॉन्ड्स के रूप में, एटीपी के रूप में, एंड इन द फॉर्म ऑफ प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट्स एंड लिपिड्स इन द टिश्यूज, या फिर अगर ज्यादा प्रोटीन है, ज्यादा कार्बोहाइड्रेट्स है या ज्यादा लिपिड है, तो फिर वो हमारे टिश्यूज में डायरेक्टली उसी फॉर्म में स्टोर हो जाएगी। दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एनाबोलिज्म, इसको एनाबोलिज्म कहते हैं। मेटाबोलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स इज गिवन इन द फॉर्म ऑफ स्कीमेटिक डायग्राम, ये हमने इसको स्कीमेटिक जो डायग्राम है इसको समझा। डाइट्री फाइबर और रफेज इज अ ग्रुप ऑफ फूड पार्टिकल्स विच पास थ्रू स्टमक एंड स्मॉल इंटेस्टाइन विदाउट बीइंग डाइजेस्टेड एंड रीच द लार्ज इंटेस्टाइन अनचेंज्ड। अदर न्यूट्रिटिव सब्सटेंसेस ऑफ फूड आर डाइजेस्टेड एंड एब्सॉर्ब बिफोर रीचिंग लार्ज इंटेस्टाइन। कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ डाइट्री फाइबर इज दैट इट इज नॉट डाइजेस्टिबल बाय डाइजेस्टिव एंजाइम्स, सो इट एस्केप्स डाइजेशन इन स्मॉल इंटेस्टाइन एंड पासिस टू लार्ज इंटेस्टाइन। इसीलिए लोग कहते हैं कि फाइबर वाले फूड लेने चाहिए, क्योंकि फाइबर वाले फूड हमारे इंटेस्टाइन इसको पचा नहीं पाती, तो वो डायरेक्टली ऐसे ही अनचेंज फॉर्म में लार्ज इंटेस्टाइन से पास हो जाएंगे। इट इट प्रो एक्चुअली ये कॉन्स्टिपेशन को हल करने के लिए लोग सुझाव देते हैं, लेकिन एक्चुअली ये कॉन्स्टिपेशन को हल नहीं करेगा, क्योंकि कॉन्स्टिपेशन किसी वजह से है। जैसे हमने आगे समझा था कि जब भी नॉरएड्रेनालिन के वीडियो में हमने समझा कि जब भी बॉडी फाइट और फ्लाइट में होती है, तो फिर वो इंटेस्टाइन को कि जो मोटिलिटी है उसको स्लो कर देती है, ताकि पूरी बॉडी को ब्लड मिले, मसल्स को ब्लड मिले, स्केलेटल सिस्टम को ब्लड मिले, हार्ट को ब्लड मिले, ताकि वो उसको रिस्पॉन्ड कर सके उस स्ट्रेसफुल सिचुएशन का। इट प्रोवाइड्स सबस्ट्रेट फॉर माइक्रो फ्लोरा ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन एंड इंक्रीजेस द बैक्टीरियल मास। द एनारोबिक बैक्टीरिया इन टर्न डिग्रेड द फर्मेंटेबल कंपोनेंट्स ऑफ द फाइबर
Thus, in large intestine, some of the components of fiber are broken down and absorbed, and remaining components are excreted through feces. जब भी ऐसा फाइबर हम ऐसे ऐसी खुराक जब हम लेते हैं तो फिर हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में डाइजेशन होता है, और लार्ज इंटेस्टाइन में डाइजेशन एनएरोबिक बैक्टीरिया से होता है जहाँ पर ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती और नहीं होता है। तो एनएरोबिक बैक्टीरिया फिर वो काम में लगते हैं और फिर वहां से उसको फर्मेंटेशन करते हैं। जब भी फर्मेंटेशन होगा तो उसमें गैस बनेगा, तो लार्ज इंटेस्टाइन में गैस बनेगा, और फिर ऐसे ऐसे वो उसको ब्रेक डाउन करके कुछ पार्ट को एब्जॉर्ब करेगा, जो जो ग्लूकोज या फ्रुक्टोज में कन्वर्ट हो जाए उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, बाकी का पार्ट फिर से उसको फिशिस में एक्सक्रीट कर देगा। तो जो भी फ्लेचुलेंस वाली होम्योपैथी में दवाई है, फ्लेचुलेंस जो क्रिएट करती है, वो सब दवाइयों में लार्ज इंटेस्टाइन में डाइजेशन चालू हो जाता है। इसी अब क्यों चालू होता है, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है। फाइबर के अलावा की बात करें, जब भी फाइबर के खुराक ना ली हो और फ्लेक्चुलेंस हो, तो उसका मतलब ये है कि बॉडी उसको पचा नहीं पा रही जो आम तौर पर पचाना चाहिए। तो उस उसमें लार्ज इंटेस्टाइन में जब ऐसी खुराक चली जाए तो वहां पर एनएरोबिक बैक्टीरिया उसको पचाती है हर रोज, तो फिर धीरे धीरे गैस की समस्या बढ़ती जाती है। कंपोनेंट्स ऑफ डाइट्री फाइबर, मेजर कंपोनेंट्स ऑफ डाइट्री फाइबर आर सेल्यूलोज, हेमी सेल्यूलोज, डी ग्लूकेन्स, पैक्टिन्स, लिग्निन एंड गम्स। सेल्यूलर सेल्यूलोज, हेमी सेल्यूलोज एंड पैक्टिन आर पार्शियली डिग्रेडेबल व्हाइल अदर कंपोनेंट्स आर इनडाइजेस्टिबल। डाइट्री फाइबर ऑल्सो कंटेन्स मिनरल्स, एंटी ऑक्सीडेंट्स एंड अदर केमिकल्स दैट आर यूजफुल फॉर हेल्थ। तो डाइट्री फाइबर में मिनरल होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और दूसरे केमिकल जो हेल्थ के लिए अच्छे हैं। सोर्स ऑफ डाइटरी फाइबर आर फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, सीरियल्स, ब्रेड एंड व्हीट ग्रेन, पर्टिकुलरली इट्स आउटर लेयर। तो ये हमारे डाइट्री फाइबर के सोर्स है फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, सीरियल्स, ब्रेड एंड व्हीट ग्रेन, पर्टिकुलरली उसका जो आउटर लेयर है वो। इसीलिए जो गेहूं खाते हैं उन लोगों को फ्लैचुलेंस की समस्या ज्यादा होगी, क्योंकि क्योंकि वो ऐसा फाइबर है जो लार्ज इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट होता है। तो सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। फ्रॉम नेक्स्ट इन द नेक्स्ट वीडियो हम इसको और कंप्लीट करेंगे। थैंक यू, गुड बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।